ਉਹ ਦੋ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਤੇ ਟੁਰੀਆਂ ਵੈਂਦੀਆਂ ਰਸਤੇ ਕੁੱਤੀ ਤੇ ਕੁੱਤਾ ਆੜੇ ਖਲੋਤੇ ਉਹ ਟੱਪ ਗਈ ਜਿਸਲੇ ਟੱਪ ਗਈਆਂ ਨਾ ਤੇ घंटे डेढ़ बाद जो वात वापस आवे तो वो वातू न्याड़े खड़े हुण धी पई पुछदी है मां को अम्मा ये गईयां है तो न्याड़े खलोते आन जी हुण वापस आई हैं तो न्याड़े खलोते ओ सके मेरे पुत्र ए केड़ा चाह पी ले अब जल्दी छोट वने नहीं केड़ा चाह पी ले ओ मरे तन माय लतीफा सुनवावा असा रास्ते एक माई को पूछया वो नहर ते कपड़े धोवन बैठी ते नाल बैठा कुत्ता अदा के माई कुत्ता पटेंदा तो नहीं उन आगे और मास्टर लगा हो तो स्कूल पढ़ाई थी कुत्ते का काम में पाट लवड़ा वाह भाई वाह नी वेलियां हो गई हैं पावली तो एक पहुंच गई है जन्नत सवेरे सवेरे उठे आते माई नु आके दौरान राती मैं जन्नत गया वहाँ के कोई मरे हाल में आ जन्नत के बनी है वहाँ के कोई शादी कौमी आई हाँ नहीं पहले होता के कोई सैयद सैयदी जन्नत आई वहाँ के टांबा टांबा आई वहाँ के शादी का वहाँ के बेबहा बहुआ से वहाँ के जाट बदू वहाँ के दौर जो था जन्नत ना हो खाज खाना हो कोई का नहीं पावली बहुआ वाह भाई वाह बाकी चोखे आ बच्चन मार बंदा नहीं है कोवे बहु फूटी ते ओ फिलाने की कतले माई नु आखे तू आ वने ते माई आ बैठ उनके घर आला सुनदा यो की कर दे उत्ते चढ़ बैठा वो हुण पिया के भाई आज जेड़ा ना असा ई नहीं करना जी मैं पहले करें दे आज असा डंगरा तरह करे वो सही में पिछू जेड़े ना के भाई ने सिंह दा बने ते बाल पीछा हट बने ओ साडे तरह प्राय 4 दफा ई में कीतो ई में सेम के उता बैठो ते तू बैठा अकल मार के आखो दिन हटा बन हाला काई नहीं आई काई नहीं आई हटा नींद रहो आ गए ये जेड़े अपने दो मोटे मार बैठे ने कोई अमानता रखे अच्छा अच्छा वाल अपने